नमस्कार दोस्तों। ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये देखो, ये देखो, इसे बोलते हैं चक्रमृग। जिनको भाई खांसी हो रही हो, गले में खराश हो, खांसी जा नहीं रही हो, बहुत सी दवाई खा ली, तो आपको करना क्या है, इसके जो फल आते हैं, फली आती है इस पे, अभी तो आ नहीं रही, फली आती है। आपको करना क्या है, उस फली को तोड़ लेना है, 3-4 फली तोड़ के, और उसे जैसे भुट्टा भूनते हैं ना, ऐसे भूनना है। और भून के जो उसमें से दाने निकलेंगे, बीज निकलेगा, वो आपको चबा चबा के खाना है। 2 बार के चबा के खाने से आपकी खांसी आराम लगता चला आएगा, और इतने ख़त्म नहीं होगी, आपको खाते रहिए। भाई कैसी भी खांसी हो, काली हो, पीली हो, कैसी भी खांसी हो, आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, पेज को फॉलो ज़रूर कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।